हाय गाइस, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल कंप्लीट सॉल्यूशन को। आई एम अमन, वेलकम बैक टू माय चैनल कंप्लीट सॉल्यूशन। हमारे नेक्स्ट वीडियो की अपडेट पाने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो आज हम जानेंगे Redmi Note 6 Pro को ओपन तथा डिसेंबल कैसे करते हैं। हाउ टू ओपन Redmi Note 6 Pro। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। बेल आइकन दबा के पहले हम इसकी सिम ट्रे निकालेंगे। सिम ट्रे देखने में ऐसी होगी। सिम चलिए साइड रख लेते हैं। फिर हम बैक पैनल खोलेंगे इसका। आप अपने नाखूनों की मदद से भी खोल सकते हैं तथा आपके पास ओपनर हो, अलग अलग ओपनर आते हैं मार्केट में, उससे भी खोल सकते हैं। तो फिंगरप्रिंट का पहले पत्ता हम हटाएंगे ओपनर से। देखिए फिंगरप्रिंट का पत्ता ये होता है, यहाँ होता है, इसे हम हटाएंगे। ये रहा हमारा बैक पैनल, इसे हम फ़ोन को साइड रख देंगे। ये रहा हमारा बैक पैनल, फिंगरप्रिंट, एंटीना वायर्स, वॉल्यूम कवर बटन्स। चलिए इसे हम साइड रखते हैं। आते हम अपने मेन बोर्ड पे। ये हमारी बैटरी है। ये होती है 3900 mAh की बैटरी, 3.8 वोल्ट VDC। चलिए इसे भी हम साइड रखेंगे। उसके बाद हम खोलेंगे सब बोर्ड अपना। ये हमारा सब बोर्ड है। इसमें हमारा वाइब्रेटर होता है। ये रहा वाइब्रेटर। ये हमारे जो एंटीना होते हैं, एंटीना, ये रहे एंटीना के कनेक्टर, स्पीकर कनेक्टर, एंटीना कनेक्टर। ये वाइब्रेटर का कनेक्टर है। चलिए ये एंटीना है हमारे, ये देखिए। चलिए इसे हम साइड रखेंगे। इसके बाद हम सब बोर्ड को निकालेंगे। ये एंटीना, ये ऊपर से जो बेल्ट आती है नीचे सब बोर्ड को कनेक्ट करने के लिए, वो है ये एंटीना वायर है हमारी। ये हमारा सब बोर्ड। ये हमारा माइक, ये जैक, ये कनेक्टर ऊपर के। ये जो वाईफाई एंटीना तथा ब्लूटूथ एंटीना होते हैं वो है। ये ऊपर भी होते हैं वाईफाई एंड ब्लूटूथ एंटीना। जैक, आईसीज, रेजिस्टेंस। ठीक है, इसे हम साइड रखते हैं। ये हमारे ऊपर से नीचे बेल्ट जो कनेक्ट होती है सब बोर्ड को जो कनेक्ट करती है मेन बोर्ड से, वो बेल्ट है। चलिए साइड रखते हैं इसे भी हम। ये हमारा डिस्प्ले का पत्ता है। डिस्प्ले फोल्डर होता है इसमें, तो डिस्प्ले और टच दोनों का पत्ता यही होता है। टच अंदर से कनेक्ट होती है इसकी, इससे निकालते हैं। और ये हमारा वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन तथा ऑन ऑफ स्विच कनेक्टर है। इसे हम हटाएंगे। चलिए सब बोर्ड खोलते हैं, मेन बोर्ड खोलते हैं। देखिए
ये भी एंटीना होता है हमारा, ये एंटीना कनेक्टर्स जो इसमें कनेक्ट होते हैं, यहाँ पे देखिए मेन बोर्ड में कनेक्ट होते हैं, ठीक है। और ये हमारे जो हम जिससे बात करते हैं कॉलिंग स्पीकर होता है, ऊपर जो ऊपर साइड होता है ये वाला, इसको कनेक्ट करता है यहाँ से, ये रहा। चलिए इसे सेट रखते हैं। ये हमारे फ्रंट कैमरे दोनों, चलिए सेट रखते हैं। तो ये हमारी नेटवर्क वायर, जैसे में नेटवर्क आते हैं जिससे, तो चलिए सेट रखते हैं। तो हमने मेन बोर्ड खोल लिया है, तो मेन बोर्ड, ये हमारे बैक कैमरे, इस चलिए सेट रखते हैं। ये हमारा मेन बोर्ड, ये सिम ट्रे, इसके नीचे आईसीज होती हैं, ये आईसीज, ये हमारा एयरफोन जैक, चलिए सेट रखते हैं। ये हमारा स्पीकर जिससे हम बात करते हैं, जो ऊपर साइड होता है ये हमारा मेन फोल्डर, ये ऑन और स्विच का पत्ते, ये रहा, ये वॉल्यूम अप बटन, वॉल्यूम डाउन बटन, पावर बटन, ये रहा हमारा फोल्डर। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। इससे पहले आपको सारे पार्ट्स रख के बता देता हूँ। ये रहा हमारी बैटरी, ये रहा हमारा नेटवर्क वायर, ये हमारा बैक पैनल, ये जो मेन बोर्ड से सब बोर्ड को कनेक्ट करता है, सिम ट्रे, स्पीकर और वाइब्रेटर जैक जो सब बोर्ड के ऊपर लगा होता है, मेन बोर्ड, सब बोर्ड, बैक कैमरे, मेन वो एंटीना जो मेन बोर्ड के ऊपर लगा होता है, जो ऊपर वाले स्पीकर को कनेक्ट करता है, फ्रंट कैमरे। तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल कंप्लीट सॉल्यूशन। थैंक यू। आगे की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए।